जैसा कि आप लोग देख सकते हैं SBI के ATM के पास आए हम लोग पैसे निकालने आए। आखिर देखते हैं पैसे निकलते हैं कि नहीं। भैया पैसा है? ये कौन? अबे गार्ड की जगह कुत्ता बैठा। ओए छोटे पैसा है? ओए अबे तेरे से बात कर रहा हूँ। सरकार तेरे को यही का पैसा देता है क्या रे? हैं? साले यूनिफॉर्म कहाँ, चड्डी तो पहना नहीं, देखे साले ये सब कहाँ है बे? बे तक सारा चूतिया यहाँ पे नौकरी कर रहा है, यहाँ पे नंगा बैठा है साला। अब हम सोचे 18,000 20,000 निकाल लेंगे। और ये देखिए गाइस, ये नेता अब कौन रखा है बे इसको। और देखो कितने मजे से सो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए जैसे लग रहा है कोई इससे मतलब ही नहीं, जैसे लग रहा कह रहा कि मेरे को नींद लेने दो। देख रहे हैं? वाह भाई वाह।